नमस्कार मित्रों, आज एक छोटा सा बेजुबान पक्षी हमें कैरलिंग मेले में एक वृक्ष के नीचे मिला। शायद ये अपनी माँ से बिछुड़ गया है और अपने गंतव्य को ढूंढ रहा है। और हमारे लिए भी ये मुश्किल था कि इसको कहाँ पहुँचाना है। और कुछ बच्चों के माध्यम से मैंने इसको एक वृक्ष के नीचे जहाँ पे एक घोंसला था वहाँ पहुँचाने की कोशिश करी और बच्चों द्वारा प्रेम और स्नेह दिखा के इसको पानी पिलाने की कोशिश की गई। मैं सभी मानव जाति से अपील करूँगा कि जब भी हम अपने मनोरंजन देखते हैं तो इन चीज़ों का विशेष ध्यान रखें कि कहीं किसी बेजुबान और किसी इस तरह की पशु पक्षी को परेशानी न हो। धन्यवाद, नमस्कार।